हाय एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ए आर टेक इंडिया पे आपका स्वागत है। तो आज हम आपके लिए लेके आए हैं 60,000 का गेमिंग पीसी विथ एडिटिंग पीसी। तो पीसी बिल्ड है, उसमें इंटेल 12 जेन ली गई है और बिना ग्राफिक कार्ड का है और इसमें गेमिंग आप कर पाओगे। उसका बेंचमार्क वगैरह हमने आगे वीडियो में दिया है, तो आप वीडियो पे बने रहिए। नए हैं तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो इसमें हमने लगाया इंटेल कोर i5 12600K प्रोसेसर, जिसमें 10 कोर 16 थ्रेड है और गेमिंग एडिटिंग के हिसाब से बहुत अच्छा प्रोसेसर है। और हमने मदरबोर्ड लिया है MSI Pro B660M DDR4 वाला। इसमें हम सस्ते बजट के हिसाब से लिया है। इसमें सारे कंपोनेंट्स लग सकते हैं और इसमें हमने ARGB 120mm वाला एयर कूलर लगाया है जो CPU को चिल रखेगा। ADATA XPG जो 8GB वाली रैम है, 8GB की 2 स्टिक लगाई 3200 मेगाहर्ट्ज़ वाली जो चमकती रहेगी। और ADATA की 1TB की M.2 SSD लगाई है हमने, जिसमें हम गेम वगैरह स्टोर करेंगे। और डीप कूल का 650 वाट का प्लस गोल्ड एडिशन वाला लगाया है SMPS। और अगर हम चाहेंगे तो ग्राफिक कार्ड भी लगा सकते हैं उसके बाद में, अगर ज़रूरत पड़े तो। और NT स्पोर्ट्स का 200 TG ARGB है ये कैबिनेट। और पीछे देख ही रहे हो इसका डिज़ाइन और लुक। और ग्लास के साथ आता है ओपन शटर डोर। ये है हमारे प्राइस लिस्ट, और इसमें प्राइस लिस्ट आप देख सकते हो। 60,000 से नीचे ही बना है हमारा पीसी, और 60,000 के नीचे में ये 12 जेन है नई वाला, मेरे हिसाब से बेस्ट है। तो कैसा लगा आपको ये पीसी बिल्ड? इंटेल 12 जेन है, फ्यूचर प्रूफ है और आगे गेम प्ले देखने के लिए बने रहिए।
get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. तो कैसा लगा ये गेमिंग बेंचमार्क? आपको पसंद आया होगा आई होप। इसमें सारे गेम हैं जो अभी AAA टाइटल है, और आपको अच्छा लगे तो आप ये बाई कर सकते हैं। उसके लिए हमने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है मोडेक्स की साइट पे। और ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना भाई। ऐसे प्यार बरसाते रहे और वीडियो को आगे से आगे शेयर करें। लव यू ऑल।